नमस्कार, मैं अजीत और मेरा भाई अंशु। हम लोग एक नए ब्लॉग पे फिर से आके रात को निकल चुके हैं, मगर अब देखते हैं। मगर जाने से बहुत ज़्यादा डर लग रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ की कहानी ही कुछ ऐसी है अजीबोगरीब। मगर चलते चलते उस कहानी को सुनाएंगे। उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, गोस्ट ऑफ विलेज पे नए हैं, तो पहले चैनल को जाकर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को दबा दीजिए कि आने वाली हर नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। तो दोस्तों कहानी कुछ ऐसी उठपटांग है कि मतलब अभी से सुनाने से पहले मैं डर रहा हूँ। अगर आप सुनेंगे तो कितना डरेंगे। तो दोस्तों कहानी ये है कि यहाँ पर एक बच्चा था, 11-12 साल का रहा होगा, नाबालिग था बच्चा। वो यहाँ पर मतलब खेल में यहाँ पर मर गया। मतलब पेड़ पे चढ़ा और पेड़ पे से गिरने की वजह से मर गया। और उसकी आत्मा बहुत यहाँ पर रहती है, मतलब दिन में, दोपहर में, सुबह शाम, रात को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती है। क्योंकि यहाँ पे उसकी आत्मा इसलिए है क्योंकि वो हर बार इसी पेड़ पर आता था, इसी नीम के पास आता था। नीम का पेड़ है वहाँ पर, और उसी नीम के पेड़ पर खेलता था, कूदता था। इसलिए उसकी आत्मा यहाँ से जा नहीं सकी। और किसी मतलब कोई आता है तो उसको चोट तो नहीं पहुँचाता, मगर हाँ कहते हैं लोग भूत को देखने के बाद डर जाते हैं लोग, तो वो सब लोग डर जाते हैं। तो दोस्तों हम यहाँ से, अगर आपको थोड़ा मोड़ा कैच मतलब आ रहा होगा लोकेशन, तो यहाँ से हमारे 150-200 मीटर है। हम चलते चलते बातें करेंगे। उसके पहले दोस्तों आपको दिखा दे, हम ये दिखाइए अंशु भाई, एक बार चारों तरफ देख लीजिए। अंशु भाई एक बार चारों तरफ दिखाइए। देखिए चारों तरफ आप लोकेशन देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा अंधेरा है यहाँ पर। लाइट भी हमारी डिस्चार्ज हो गई है। बरसात का भी टाइम है और कीटाणु भी बहुत ज़्यादा है। तो हम पहले वहाँ पर चलते हैं उस लोकेशन के पास और चल के देखते हैं कि क्या वहाँ पर। तो दोस्तों हम उसके बहुत ही काफ़ी ज़्यादा करीब आ चुके हैं उस मतलब जगह के पास, और हम बहुत ही जल्द पहुँचने वाले हैं। मगर जो अभ्यास है, डर है, क्योंकि ये देखिए आप रोवे देख सकते हैं, मेरे भरभरा गए हैं। एकदम सारा रोवा खड़ा हो रहा है डर के मारे, क्योंकि कहीं हमें चोट ना पहुंचा दे। और हम बहुत ही जितना पास जा रहे हैं समझो उतना डर हमारा भी बढ़ता जा रहा है। हम बहुत ही करीब आ गए हैं। तो भाई एक बार आ जाइए। बरसात की वजह से कीड़े बहुत काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर उछल रहे हैं, और कुछ भी आ सकता है, जैसे सांप हो, बिच्छू हो, कुछ भी हो भी सकता है यहाँ पर। और आ गए हैं उस पेड़ के पास। एक बार दिखाइए, एक बार लोकेशन आ रहा होगा तो देख सकते हैं, वही पेड़ है जहाँ पर उस बच्चे की आत्मा है। अब तो बड़ी हो गई होगी, क्योंकि ये लगभग बताते लोग 250 साल पुरानी बात है। और नीम का पेड़ भी लगभग 250-300 साल पुराना पेड़ है। आपको दिखाऊंगा, 100-200 साल नहीं, 250-300 साल पुराना पेड़ है ये। और हम वहाँ पर आप देख सकते हैं, हम पहुँच गए हैं वहाँ पर। ये देखिए दोस्तों, ये वही पेड़ है, ये वही नीम का पेड़ है। यही कहीं आस-पास गिरा, मैं बहुत पास उस पेड़ के पास। आवाज़ अंदर से बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा डर लग रहा है मुझे। ये वही पेड़ है, देख सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आने के बाद अंदर से डर हो रहा है, मगर लग तो नहीं रहा देखने के बाद कि कुछ ऐसा है कि नहीं है। आइए अंशु भाई, एक बार चारों तरफ हम इसका व्यू ले लेते हैं। और यहाँ पर 5-10 मिनट रुकेंगे, देखेंगे क्या यहाँ पर सच में ऐसा अभ्यास होता है, रहता है कि नहीं रहता है। तो देख सकते हैं आप चारों तरफ मेरे कोई नहीं है। ये मैंने टॉर्च बंद कर दी, ये मैंने डिस्प्ले बंद कर दी। अब मैं इसको नीचे रखूँगा। डिस्प्ले आप एक बार जूम करिए, डिस्प्ले पे डिस्प्ले नहीं जल रही है। मैं इसको नीचे रखूँगा और मैं उस बच्चे को बस इतना ही कहूँगा, अगर वो यहाँ पर है तो इस डिस्प्ले को जला दे। देख सकते दोस्तों, कैमरे में देख सकते हैं आप, कैमरे में इसकी डिस्प्ले नहीं जल रही है। मैं इसको रखूँगा नीचे और उस बच्चे से कहूँगा, अगर वो यहाँ पर है, अगर कुछ हमसे कहना चाहता है तो इस डिस्प्ले को जला के हमें संकेत दे। मैं रख रहा हूँ, देखिए दोस्तों। अंशु भाई एकदम इस पर ही कैच करिए। देख सकते हैं दोस्तों आप, ये फ़ोन है, बहुत ही पास है, मैंने रख दिया है। आपको डिस्प्ले अगर आ रही होगी तो ये देखिए, ओह जल गई, बुझा दिया हूँ डिस्प्ले। आप देख सकते हैं डिस्प्ले जलेगी तो बच्चा है यहाँ पर, वरना नहीं है। मैं उसको बुलाऊँगा, बच्चों को मैं बुला रहा हूँ यहाँ पर। अगर वो है तो जलाएगा।
भाई अगर तू कुछ कहना चाहता हमसे तो डिस्प्ले को जला के हमें संकेत दे कि तू यहाँ पर है। भाई डिस्प्ले को जला। भाई अगर तू यहाँ पर है तो हमें संकेत दे। कुछ अगर कहना चाहता है मेरे थ्रू, हमारे थ्रू, तो भाई डिस्प्ले जला दे। हमारे पास कोई ऐसा गैजेट नहीं है कि हम कुछ कर सके। भाई एक बार जला के बोल तू यहाँ पर है, कम से कम इतना तो संकेत दे दे। भाई कुछ तो कर, डिस्प्ले जला दे, कुछ तो कर भाई, आजा। अगर है कि गांव वालों का एक कहना झूठा है, क्या है, हमें कुछ तो बता। काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है यहाँ पर, कुछ ऐसा अब तक रिएक्शन नहीं लग रहा है। अगर यहाँ पर है तो जला दे भाई, हम बहुत देर से बैठे हैं, जला दे। अंशु भाई लगता है यहाँ पर कुछ है नहीं। अरे भाई जल गया। चलो। अरे भाई देख उधर क्या जा रहा है, देख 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 देख। अरे भाई देखो, भाई भाई भागो, भाई भागो, भागी भाई। जूता जूता ले लो, जूता। देख देख रुक जा। अबे अबे यार, ओ माय गॉड भाई, वहाँ पर कुछ तो था। अबे क्या था वो, आया कैमरे में? हाँ। डिस्प्ले भी बहुत देर में, जब मैंने उसको ललकारने की कोशिश करी ना, तब एक बैक डिस्प्ले जल गई। और लगता है यहाँ पर सच में रियल में था कुछ, वो बच्चा का आत्मा ही था, जो भी था। इसके अब क्या कहें, काफ़ी ज़्यादा डर लग रहा है। तो दोस्तों आपने भी देखा होगा, मैंने उसको मोबाइल रख के बोला कि अगर है तो संकेत दे, उसने दिया हमें संकेत। हम भी सोच रहे कोई गैजेट लाएं, हम बात करना चाहते। वो अगर दिखा नहीं होता तो मैं उससे और सवाल जवाब करता, मगर अंशु ने दिखाया मुझे, मेरे तो डर के मारे हवा निकल गई यार, कुछ था भी नहीं हमारे पास। दोस्तों तो ये वीडियो आपको कैसे लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। हम फिर मिलेंगे एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, गुड नाइट।